हेलो दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग। भाई थंबनेल जैसा कि देखा होगा कि आरटीआई का रिप्लाई आया है कि एसएससी सीएचएसएल 2021 का जो ये टाइपिंग टेस्ट हुआ था यानी कि स्किल टेस्ट हुआ था, इसमें कितनी अटेंडेंस रही है, रिजल्ट क्या होगा, इसके बारे में एक आरटीआई डली थी, उसका रिप्लाई आ गया है। तो आओ देखते हैं इस आरटीआई में क्या क्या है, अटेंडेंस कितनी रही है, रिजल्ट कब आएगा और इसका इफेक्ट हमारे फाइनल रिजल्ट के ऊपर क्या पड़ेगा। तो जो डेट ऑफ एक्शन है ये है 30/1/2023, यानी कि जो आरटीआई है ये आज ही आया है इसका आंसर। पूछा इसमें ये गया था पहला पॉइंट कि कितने जो लोग हैं वो सेलेक्ट करे थे आपने मेंस के लिए यानी कि स्किल टेस्ट के लिए, और उसमें से कितने बच्चे आए। तो आरटीआई बताती है कि इट इज इन्फॉर्म्ड दैट द टोटल 35,021 कैंडिडेट्स हैव बीन शेड्यूल्ड फॉर सीएचएसएल एग्जामिनेशन 2021 स्किल टेस्ट एंड 25,817 कैंडिडेट्स अपीयर्ड इन द सेड एग्जामिनेशन। यानी कि हमने भैया टोटल 35,021 बच्चों को बुलाया था, जिसमें से हमारे कितने 25,817 बच्चे जो हैं वो एग्जाम देने आए हैं। यानी कि इस बार हम ये देखते हैं कि जो अटेंडेंस है वो बहुत ज़्यादा रही है। अटेंडेंस कितनी बैठ रही है, इस हिसाब से हमारी अटेंडेंस बैठ रही है 73.71% के अप्रॉक्स बैठ रही है अटेंडेंस। यहीं 2020 वाले में देखोगे तो कितनी अटेंडेंस थी, 69.2 समथिंग कुछ ऐसी अटेंडेंस थी 2020 वाले के स्किल टेस्ट में। अब जैसी अटेंडेंस बढ़ी है तो हम इससे क्या देखेंगे, जो हमारा फाइनल रिजल्ट होगा भाई, फाइनल रिजल्ट जो है वो ऊपर जाएगा, इस बार की कट ऑफ ऊपर जाएगी। हाँ, अगर ऐसा होता है कि जो सीजीएल वाले बच्चे हैं या और बच्चे हैं वो डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर नहीं जाते तो शायद थोड़ा बहुत कट ऑफ में फर्क पड़ जाए, वरना कट ऑफ तो इस बार ऊपर जाने वाली है क्योंकि अटेंडेंस हाई रही है। इसी के साथ साथ ये पूछा था कि रिजल्ट कब आएगा। तो ये कहा है एसएससी ने इसके ऊपर कि भैया प्लीज कीप द वॉच द कमीशंस वेबसाइट ssc.nic.in टर्म्स फॉर टू टाइम फॉर द सेम, इन टाइम टू टाइम फॉर द सेम। यानी कि रिजल्ट के लिए आप लोग जो है वो एसएससी की वेबसाइट को टाइम टू टाइम देखते रहो। अभी कोई टेंटेटिव रिजल्ट की डेट एसएससी ने नहीं दी है, हाँ अटेंडेंस जरूर बता दी है। अब ये हमारे लिए शायद थोड़ी सी बैड न्यूज़ है, अगर बच्चे डी में भी इतने ही पहुंचते हैं तो शायद इस बार की कट ऑफ थोड़ी सी ऊपर जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों, इसी के साथ खत्म करते हैं इस इवेंट को, अब मिलेंगे अगली वीडियो में।